कफ सिरफ कोरेक्स और निशा बटिका भली विकल्प निशार कब्जार एवं संबलपुर किछि युवपीढ़ी और किशोर कफ सिरप को निशा भाव सेवन कर घटाउछन्ते अनेक अपराध जहाँ पुलिस मुंड व्यथा को बढ़ाई देछि। पुणे निशा कारबार चेर संबलपुर विभिन्न जिला और राज्य बाहर को लंबिछि। निशा बेपारी नुआ फंदी कफ सिरफ औषध कोरेक्स को बहुल मात्रा रे निशा भावे बिक्री करुछन्ति निशा बेपारी। संबलपुर विपुल परिमाण रे कोरेक्स जबत परे निशा बेपारी फंदी फिकर पदाक आसी। थरे जी कोरेक्स सेवन करी निशारे पड़िला से आउ एहाकु छाड़ी पारुनी। एभली निशारे पड़िछन्ति किशोरंक ठारु आरंभ करी युवकंक पर्यंत। एइथिपाई किए घरु टंका चोरी करुछि तो आउ किए विभिन्न अपराध घटाउछि। प्रकृत में कफ सिरप डाक्तर परामर्श रे निर्दिष्ट डोज नहीं काश रोग पाई व्यवहार करबा कथा हेले निशा सेवनकारी मन इच्छा आकु निशा पाई व्यवहार करछन्ति। एने व्यापक जनसचेतनता उपरे गुरुत्व दैछन्ति समाजसेवी। संपूर्ण निराकरण पाई ड्रग्स कंट्रोलर को सह पुलिस रो कार्यानुष्ठान जरूरी होई पड़छि। युववर्ग कौन नाबालक माने भी आजिकल कोरेक्स फैंसी टैबलेट टू आरंभ करी इवेन जोतार करा सुलेसन सेटा को भी यूज करुँच जोटा कि व्यापक मात्रा एत बढ़ी सारी जे विभिन्न प्रकार छोट मोट से अपराध करुँच। मुख्यतः दायी मु कहबी जे सचेतनतार अभाव एक दुई रे अभिभावक मानकर भी गुरुदायित्व रही। निशा सेवन उपर यदि कटकणा जारी न करा जिवो आगामी दिन में समाज आहरी खराब हो जिवो। तांकर विरुद्ध रे कठोर कार्यानुष्ठान जदि न हेबो से माने ई धंदारू भी विरोध हेबे। कफ सिरप साधारणतः 15 रु 30 ml पर्यंत व्यवहार कले बा 15 ml पर्यंत व्यवहार कले ताहार औषध भाव में व्यवहार करा जाए। 60 ml पर्यंत कफ सिरप पान करी से माने निशाग्रस्त होउचंते। व्यवहार रे परिवर्तन होउची तांकर समज्ञान रहू नहीं मसल गुड़िक फ्री हो जाउची। एभली निशा कारबार को रोकिबा पाई संबलपुर पुलिस मध्य तत्परता देखाइछि। बेले बेले निशा बेपारी को गिरफ्त करुछि ता सह सेमानक विरोध रे एनडीपीएस रे मामला रुजु करुछि। ए कोरेक्स जिला और राज्य बाहर आसुथबा जणा पड़छि। केतेबेले बस रे परिवहन बेले तो केतेबेले औषध दुकान रो ओ गोदाम रो जबत हेउछि विपुल परिमाण रो कोरेक्स। मेनली होलसेलर अछंती और जो माने जूठो प्रोक्योर होउछि तांको चेक करिबा पई आमर गोटे स्पेशल टीम गोटे कराइला एंड सब थाना मान को इंस्ट्रक्शन दिखाई कि तापर तीक्ष्ण नजर रखा पुलिस इन्वेस्टिगेशन रे ऑल सब एजेंट्स को इंक्लूड करा जाउछि एंड एंश्योर करा जाउछि कि जो लोग भी ये टाइप रा क्राइम करेंगे तांको कोनोसी हालत रे छड़ा जेबो नै। केवल युवपीढ़ी नुहति उद्वेगर कथा होछि जे किशोर माने मध्य एबे कोरेक्स रो कब्जा रे फल रे से माने घटौचंती अनेक अपराधिक कांड। तेणु सेमानक भितरे सचेतनता सृष्टि करबा एवं ता सहित बेपारी मानक विरुद्ध रे दृढ़ कार्यानुष्ठान नेले ही एभली भयंकर परिस्थिति को रोका जाय परिबो। संबलपुर कैमरा पर्सन रंजन संजय कुमार जेना, OTV।